हाय गाइस, आज हम इस वीडियो के अंदर सोथरेट तुलसी सिरप के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर लेवोसाइट्रिन, डिहाइड्रोक्लोराइड, डेक्सोमिथाजोन, हाइड्रोक्लोराइड, फेरेसिनिन कंटेंट पाया जाता है। यह सिरप का ज़्यादातर उपयोग सूखी खांसी के लिए, जैसे कि नाक बंद होने पर, जैसे कि ड्राई कफ के लिए यह सिरप का उपयोग किया जाता है। यह सिरप की अगर हम डोजेज की बात करें तो यह सिरप सुबह शाम 2 टाइम एक चम्मच पेशेंट को दिया जाता है। यह अगर हम इसकी एमआरपी की बात करें तो 80 से लेकर 100 तक की रेंज में आपको मार्केट में मिल जाता है। और ऐसी यूनिक वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस।